तो बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का मेरे और आपके यूट्यूब चैनल में। और फिर से दोस्तों आज हम लोग चलेंगे मार्केट में और मार्केट से एक उठाएंगे वीवो V15 Pro, यानी कि वीवो का V15 Pro जो कि मार्केट में ऑनलाइन की अपेक्षा काफ़ी सस्ता मिल रहा है। मतलब आपकी बचत हो जाएगी इसको लेने में मार्केट में। अगर आपके मार्केट में ये रेट मिल रहा है तो ठीक है। तो मेरे मार्केट में क्या रेट है और कैसा मैं लूँगा, कौन सा कलर अवेलेबल है, तो चलिए वो परचेस करते हैं और उसके साथ साथ अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये दोनों डम्मी है और ये रेड कलर का, रूबी रेड कलर का है और ये ब्लू कलर का है। फिलहाल ये रूबी रेड कलर नहीं मिला है मार्केट में और ये जो बॉक्स है ब्लू कलर का है। तो मिल गया चाकू और हम लोग इसका चीरफाड़ यानी कि अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। तो चलिए इसको सबसे पहले इसके पन्नी को मतलब प्लास्टिक को अनरैप करते हैं। तो इसका प्लास्टिक हट गया, ठीक है। और वीवो V15 Pro गो पॉपअप, तो इसकी सील को हम लोग फटाफट ब्रेक करते हैं, ठीक है। तो लंबा चौड़ा सील है इसका, MI वालों की तरह। फोन का डब्बा जो है काफ़ी टाइट है और ये आजकल ट्रेंड चल रहा है, कवर जरूर मिलेगा साथ में, लेकिन इसके साथ जो ये कवर है काफ़ी प्रीमियम और मजबूत क्वालिटी का है, मोटे में है, जो कि फ़ोन को गिरने उड़ने से इस पे कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। ये पेपर वर्क और ये कवर क्लियर केस कवर और ब्लैक शेड में है। और ये वीवो V15 Pro मोबाइल जिसको पूरी तरह से प्लास्टिक से कवर किया गया है। तो इस प्लास्टिक के कवर से इसको निकालते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह का लुक है और डम्मी वाला भी देखते हैं। ये देखिए, ये दाहिने साइड में डम्मी और बाएं हाथ में ओरिजिनल फ़ोन है। डम्मी लगभग सेम होता है, बस उसमें कुछ होता नहीं है, बस एक डिब्बे की तरह होता है, बाकी सेम होता है कलर वगैरह और सब चीज़ें देखने में। तो फ़ोन को मैंने बूट करके साइड में रख दिया है और ये चार्जिंग केबल, ईयरफोन और ये फास्ट चार्जर है। ईयरफोन भी मिल रहा है इसके साथ, ठीक है। लेकिन आजकल तो ईयरफोन मोबाइल के साथ आना ही बंद हो गया है, जैसा कि आप लोग जानते हैं। यह है शॉप ओनर, इन्हीं के शॉप पे हम लोग वीडियो बना रहे हैं। ये मेरे मित्र हैं। इसके फ़ोन को हम लोग सेटिंग को कर लेते हैं और ठीक है। ये फेस डेटा मांग रहा है लेकिन इसको हम लोग स्किप करते हैं। और ये फ़ोन जो है कि कम्प्लीटली बूट हो चुका है, ठीक है। और ये सबसे पहले कैमरे पे ही लोग ध्यान देते हैं इंडियंस, तो हम भी कैमरे के ही खोले हुए हैं। तो पीछे का 48 मेगापिक्सल कैमरा है और वाइड एंगल को कैमरा के सपोर्ट करता है, जो कि 3 कैमरा इसमें 48 और 8 और 5। फ्रंट कैमरा जो 32 मेगापिक्सल का जो पॉपअप है, ठीक है। तो इसकी मैंने एक पॉपअप कैमरे से एक सेल्फी ले ली है। तो ये पॉपअप है, देखते हैं कितने देर में आता है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तुरंत, मतलब कि पलक झपकते ही आपका ये फ़ोन का कैमरा जो है राइज हो जाता है, तुरंत बाहर की तरफ आ जाता है। इसको पॉपअप कैमरा, राइज कैमरा, पता नहीं क्या क्या का नाम दिया गया है। और हमने कुछ फ़ोटो सैंपल ले लिया है, ठीक है। तो उसको देखते हैं। तो मैंने अपनी सेल्फी भी ली है, ये देख लीजिए, डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है। आप मेरे दाढ़ी को भी गिन सकते हैं, कितनी दाढ़ी है गाल पे। फ़ोन के सेटिंग में चलते हैं और देखते हैं कौन सा वेरिएंट है और क्या रैम रोम इसमें आपको अवेलेबल मिल जाता है। और ये FunTouch OS पे है, ठीक है। इसमें आपको 6 GB रैम और 128 GB का स्टोरेज मिलता है, वही हम चेक कर रहे हैं, ठीक है। ये देख लीजिए, सारा डिटेल है इसमें। और
इसके एंड्रॉयड वर्जन को देखा जाए कि इसमें किस वर्जन का एंड्रॉयड दिया गया है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से 9 पाई ही होना चाहिए, उसको भी खोजते हैं, ठीक है। ये बॉक्स पे कुछ स्टोरेज का मेंशन नहीं किया गया है, ठीक है। बॉक्स पे स्टोरेज का मेंशन नहीं किया गया, बस आगे 6 GB या 128 GB दिया गया है। और आपको ये देखिए एंड्रॉयड 9 पाई मिलेगा, इसको स्किप करते हैं। और इसके स्पेसिफिकेशन को तो आप लोग जानते ही हैं, स्नैपड्रैगन 675 और 3800 mAh की बैटरी है। और राइजिंग कैमरा, पॉपअप कैमरा, जो भी आप बोल लो इसमें है। 48 मेगापिक्सल का भी कैमरा है। और ये फ्रेंड्स है मेरे, ये इन्हीं ने मोबाइल लिया है, तो हम बोले चलो भाई आप ले लेना, मैं आपको देख के बता दूंगा, अनबॉक्सिंग भी हो जाएगी, इसकी क्वालिटी को मैं बता दूंगा। तो ये सेल्फ़ी ले रहे हैं, फेसबुक पे हमेशा ये अपडेट रहते हैं सेल्फ़ी के मामले में। और ये दूसरे भाई साहब देख रहे हैं, तो देख सकते हैं इनका सेल्फ़ी का अंदाज़ कुछ अलग है, लेकिन काफ़ी क्लियर पिक्चर आई है। दोस्तों इसको ट्रे के निकालते हैं और देखते हैं कितने सिम लग जाते हैं। नैनो सिम लगेंगे इसमें, 2 सिम और एक और ट्रे दिया है ऊपर, ठीक है। उसमें मेमोरी कार्ड होना चाहिए, जहाँ तक मुझे उम्मीद है कि मेमोरी कार्ड उसमें लग जाएगा, होना नहीं चाहिए, लग जाएगा। तो इसको निकालते हैं, देख लीजिए इसमें आप लोग आसानी से एक मेमोरी कार्ड और 2 सिम दोनों यूज कर सकते हो। तो प्राइस किसकी बात किया जाए दोस्तों, तो ये 25,500 रुपये का है, मिला है दुकान पे, जो कि ऑनलाइन आपको 28-29 हज़ार में मिलता है। हाँ जी दोस्तों, तो देख लिया अनबॉक्सिंग, कैसा लगा अनबॉक्सिंग जरूर बताना यार, कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट करना कि आप लोग को ये अनबॉक्सिंग कैसी लगी, ठीक है। और ये अनबॉक्सिंग आप लोग को जरा भी अच्छा लगा तो एक लाइक देना, जरा भी अच्छा लगे तो एक लाइक देना, नहीं सब्सक्राइब करते हो तो लाइक करना, यदि अच्छा लगा तो जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी और वीडियो में ऐसी किसी अच्छी सी जानकारी के साथ, एक अच्छे से टिप के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।